मीनिंग ऑफ दिस वर्ल्ड इज अ फिलोसॉफी. अ ब्यूटीफुल फिल्म इज रियली. एक ऐसा लड़का है जिसकी जिंदगी बहुत ही नॉर्मल से चल रही है, बट कुछ होता है जो उसके जिंदगी में बिल्कुल तूफान आ जाता है. उसके पेरेंट्स टू नो मोर अबाउट दिस अदर साइड मे आई रिक्वेस्ट टू कम फॉरवर्ड प्रोड्यूसर मिस्टर विनोद कुमार यादव इन फ्रंट ऑफ अस. Himanshu is a very well-educated person. His BSc in Maths Honor और आपने MBA किए हैं marketing में. आप बहुत ही young है gentleman और handsome तो बहुत ज़्यादा हैं. पैसे वाला कोई काम नहीं किया. Well, एक बहुत ही talented personality. Thank you so much. And आपने बहुत handsome बोला है. As handsome as my father is. So that's about it. And I would like to thank my father and my sister for being here, for being the support that they have been. So you may please take a seat. Yeah. So you asked me the meaning of falsafa. Falsafa. Okay. So when I came up with the title falsafa, so most of my unit and cast, they were not very convinced with the word because most of people do not know the meaning of the word because you also have to see the paper. True. I also googled it. So the meaning of falsafa is philosophy, as you rightly said. It is a deep understanding of things, and the other side is because every philosophy has two sides to it. True. So revenge also has a philosophy. Few think revenge should be taken, few think revenge should be best left to God. So we are dealing with the other side. What is the other side? That we'll get to know once you watch the film. So that's about it. That's meaning of falsafa. Yeah. Aur ye li ke kaam is type ki film mein banti hai. I basically want to know about the film. About the film to main nahi bata sakta. But वो सब चीज़ें बाद में आती हैं कि ऐसी फिल्में कम आई हैं ज़्यादा आई हैं. इट इज़ द सीड ऑफ स्टोरी दैट यू नो ट्रिगर्स कि आप कुछ लिखो एंड देन इवेंचुअली यू नो इट्स अ प्रोसेस ऑफ राइटिंग अ फिल्म. सो ऑल दोज थिंग्स दे कम लेटर कि ऐसी ज़्यादा बनी कम बनी. इफ अ राइटर इज कन्विंस विद आइडिया एंड इफ ही थिंग्स दैट यू नो सिंस आई वॉज द डायरेक्टर एज वेल. सो इफ देर इज अ बिलीव दैट आई कैन पुट इट फॉरवर्ड इन अ वे दैट इज न्यू फॉर द ऑडियंस एंड दे माइट लाइक इट बिकॉज यू कैन इवेंचुअली ओनली you know anticipate that they might like it. So that was the thing and that's how it all began. Yeah, let's not waste much time. Hum trailer dekhte hain jiske liye hum sab yahan pe aaye hain. Thank you. Buddy, this is for you. Yeah, my surname is John. Yeah. It's a little bit. Hi everyone. Firstly, thank you so much for being a part of a very important day. It's a very very important day for us. We have worked hard on this project for a very long time, and I think more than anybody else, I want this film and this project works for him because he has given everything to this film, whatever he had. And I hope you guys enjoy the trailer. I just want to. I'm kind of nervous to listen to your reviews. Manit, हम जानना चाहते हैं कि what kind of a role you have played. हमने trailer में तो देख लिया. और आपको हम हमेशा देखते हैं तो आप जैसे अभी हमें देख रहे हैं टीवी पे क्या ये अलग है उससे? कहाँ टीवी पे देख रहे हैं? मैं तो सामने खड़ा हूँ. जहाँ पे हम रोज देखते हैं. आज तो मैं पहली बार देख रही हूँ आपको सामने से. एक्चुअली ये एक बहुत ही यूनिक स्टोरी है. ऐसे नहीं कि इसलिए मैं इसमें हूँ या सर ने डायरेक्ट किया इसलिए दैट्स व्हाई आई एम सेइंग इट. इट्स अ स्टोरी ऑफ अ मिडिल क्लास फैमिली जो हर इंसान उसे रिलेट कर सकता है. जी जी. जो किसी की भी लाइफ में हो सकता है. एक मोमेंट It's basically for me. I have seen this film 4-5 times, and each time I have seen the film, it has grown on me. You know, the meaning of the film has changed each time. And actually, the last time we saw it together, which was day before yesterday, and I think I kind of found and kind of zeroed on something that it's a realization of a lot of things. So for me, and the character I have played is a very, next door guy, who goes to the college, has got a son. Middle class family and how it all happens and suddenly one moment something happens which no one because what time sometimes what happens sometimes what happens when we kind of try and do something we take many things for granted. We never know that what might go wrong and sometimes when that thing goes wrong and you don't know what's gonna happen next time and how you're gonna handle things and suddenly you find yourself in a way that you and that's the realization. Because I also feel that whatever change happens in your life, it happens, you know. Hi everyone. I want to know about your role. She's waiting for my question. Okay, so I'm very happy and very proud.
एंड ऑब्वियसली मेरी पहली फिल्म है, सो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ. एंड पूरी टीम ने बहुत मेहनत की है. एंड वॉट इज़ योर रोल एग्जैक्टली? मेरा रोल इसमें इज लाइक अ वेरी सिंपल गर्ल, वेरी सेंसिबल. शी इज़ वेरी क्लोज टू हर फादर, बट लाइक एक दिन उसके पापा उसकी लाइफ के हीरो हैं, लेकिन जिस दिन वो अपने पापा को, अपने इस हीरो को खो देती है, उस दिन से उसकी कहानी शुरू हो रही है. एंड फिर वो क्या डिसीजन लेती है, कैसे आगे बढ़ती है, क्यों लेती है वो डिसीजन, उसकी कहानी है, वो हम फिल्म में देखेंगे. या डेफिनेटली थैंक यू सो मच एंड विश यू ऑल द बेस्ट फॉर द फिल्म. थैंक यू. I think once you see the film, you will better be able to understand it. But it's just, you know, a bubbly girl who's there. As you are. Yeah, right. Actually, I think that is who I am in my real life. No, that's exactly who I am. I think, you know, once the movie actually starts, it'll actually take you back to your college days. And you will actually, you know, have that feeling that, okay, it's there. And you're again getting back to those days. So I think once we see the movie, we'll have an understanding about that. Yeah. Definitely. Well, all the best to you too. Producer yahan pe hai, main of film. Producer is here. Your bank account. Yes, definitely. Well, the next one, may I request a DOP, Mr. Nitish Chandra, to come in front, please. So that Talio says... Nice working. thank you so much. May I request co-distributor Mr. Satish Kumar to come in front, please. Mr. Satish ji, he's the inki smile badi famous hai industry mein. Yes. Aur aur usse aage ek baat bata do, mere mobile pe ek message aaya hai subah ki Mahmood ji aa rahe hain, I'm not able to come for the event. Aur ek message hai jo unko dena cha raha hai koi, पता नहीं कौन है. ये रिकॉर्ड हो रहा है, ये आप थोड़ा ध्यान रखें कि ये रिकॉर्ड होना चाहिए. वेल वो और लेने चले मन ही जा रहा यहाँ देखिए कर लो कैमरे में ही देखने वाला सर यहाँ सेंटर. अभी थोड़ी देर पहले मैं फलसफा फिल्म का ट्रेलर देख रहा था, क्योंकि महमूद भाई ने ये फिल्म रिलीज करने के लिए ये कोशिश कर रहे हैं और महमूद भाई फिल्म को रिलीज़ कर रहे हैं. सारे एक्टर, सारे कैरेक्टर बहुत एनर्जेटिक है. फलसफा फिल्म में एक्शन है, इमोशन है, मुझे लगता है कि फैमिली एंटरटेनमेंट फिल्म है. मैं अभी थोड़ी देर पहले अपनी फिल्म बिग बॉस की शूटिंग कर रहा था, वहाँ ही मुझे फ़ोन आया, तो मैं अपने क्लाइमेक्स की शूटिंग छोड़ कर आया हूँ ये देखने के लिए. तो मुझे लगता है कि ये फिल्म बहुत अच्छी जाएगी. फलसफा आपको बहुत होगा नफ़ा, फलसफा बहुत होगा नफा. सर आप ही हमेशा से यंगस्टर्स को बहुत ज़्यादा चांस देते हैं, यहाँ पे सारे यंगस्टर्स हैं, आप अपनी तरफ से क्या टिप्स देना चाहेंगे उन्हें, अपनी तरफ से क्या टिप्स शेयर करना चाहेंगे? मेरा ऐसा मानना है कि इंडस्ट्री एक वैसा ऐसा वृक्ष है कि जहाँ का नींव मतलब जड़ और नींव मतलब नया, ये इससे ये जो इंडस्ट्री का वृक्ष है ये हमेशा खूबसूरत लगता है, हरा भरा लगता है. तो जड़ें भी मजबूत होनी चाहिए और नींव भी मजबूत. नींव और नींव NEW न्यू और अपनी न्यू जड़े ये मजबूत होनी चाहिए, तभी ये वृक्ष जो है हमेशा खूबसूरत लगेगा. तो ये सारी चीज़ें मैं भी ध्यान रख रहा हूँ. मेरे बिग बॉस फिल्म में भी बहुत सारे नए कलाकार परफॉर्म कर रहे हैं, वो भी फिल्म जल्दी कंप्लीट होने वाली है, आप तक पहुँचने वाली है. बिग बॉस एक गंजे आदमी कहानी है. बिग बॉस गंजे के ज़िंदगी में क्या क्या प्रॉब्लम होते हैं, कैसे कैसे उसके जीवन में उसके साथ मजाक किया जाता है, कहाँ कहाँ उसको टारगेट किया जाता है, आप देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि यार वाकई जो जो गंजे लोग होते हैं, जो इन्फिनिटी कॉम्प्लेक्स के शिकार होते हैं, वो कैसे अपने जीवन को आगे बढ़ाते हैं, समाज में, ऑफिस में, अपने फैमिली लाइफ में, लव लाइफ में उनको क्या क्या प्रॉब्लम होते हैं. दैट इज़ कॉल्ड बिग बॉस, जिसमें उपासना सिंह है, राखी सावंत है, मास्टर गणेश आचार्य जी हैं, और भी बहुत सारे कलाकार हैं, शैलेश लोढ़ा है और मैं खुद हूँ. तो आपको और भी बहुत सारे कलाकार हैं. सुगंधा मिश्रा ने गाना गाया हमारी फिल्म के लिए, बहुत अच्छा गाना गाया, पहली बार प्लेबैक कर रही है, मेरी फिल्म से शुरू कर रही है. तो गॉड ब्लेस हर, बहुत अच्छा गाती है और आप सबका आशीर्वाद चाहिए. तो बिग बॉस जो है बिग बॉस बन जाएगा. थैंक यू, ऑल द बेस्ट. देखने के बाद मैं ये कहूँगा, बेसबब बेवफा नहीं होता, कुछ तो मजबूरियाँ रहती हैं इंसान की ज़िंदगी में, मगर नए बच्चों ने, नए लोगों ने बहुत अच्छा काम किया. मैं डायरेक्टर का भी बहुत तारीफ़ करता हूँ, उन्होंने बड़ी बेहतरीन
डायरेक्शन किया है और इसके कोरियोग्राफर वगैरह भी बहुत ही अच्छे और बहुत ही बेहतरीन काम कर रहे हैं सभी लोग। और ये टीम वर्क होता है, अकेले तो होता नहीं है, सभी ने मिलजुल के बहुत ही अच्छा काम किया है और काबिल तारीफ़ है। और मैं चाहता हूँ कि लोग देखिए और फिल्म को जाके बनाए, क्योंकि अगर फिल्म आप लोग देखते हैं तो फिर हौसला बढ़ता है और फिल्में बनती हैं और आप लोगों का एंटरटेनमेंट होता है। We are like big time supporters of Manit. So they have proved that they are my family. Yeah. Yes, yes. And I think we are family. We are family. Yes. Kundli, we are all like a family. Agar ek bhi jan usme se uski koi achievement hai, anything new happening in their lives, we are all there to support and give all our good wishes and best of luck for the project. Thank yes. you. Three cheers for Manit. Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Thank you. What is the best thing about Manit is his sincerity, his honesty. I think everybody can tell that he's a very sincere guy, his dedication. And Gitanjali is also a very good friend, if in case people don't know. So I think kisi se bhi puchoge to uske puri chehre pe likha hua hai ki look, I'm a very decent and honest person, and if I take up a project, I'm going to give it my 200%, and that's really amazing. We can see that. We can see that in the promo. He's done a great job. The promo looks very intense, very gripping. बहुत टाइम से हमने इस तरह का कोई प्रोमो नहीं देखा, इस तरह का कोई ट्रेलर नहीं देखा जिसमें लगे कि ओह मतलब व्हाट इज़ इट अबाउट एंड लेट्स फाइंड आउट, लेट्स डाइसेक्ट दिस होल थिंग। और ये सब इस प्रोमो ने इंस्पायर किया। लेट मी जस्ट रिवील, सॉरी वन सेकंड, लेट मी जस्ट रिवील वन थिंग प्लीज। श्रद्धा डजंट वांट टू रिवील बट वी हैव सीन द फिल्म ओके लॉन्ग बैक and I want to tell you that the film is really excellent and I love the way Manit is passionate about his work and the way he perceives every scene like is its first scene and he puts himself so much into the scene. So just watch the film for Himanshu who's directed it so beautifully, Manit, Gitanjali, because I don't know, I'm so sorry. So Gitanjali, they've all done such a wonderful job, and Sir, because he has been the producer, so the film could be made. So all the best to the films. तुम लोग आंसर दे दो बेटा, आ जाओ। यार ये बड़े embarrassing question. That's a very tricky question. I think I wouldn't like to compare or you know call Manit somebody else because Manit is very unique. Manit is very Manit, and what I see in him, I don't see it in anyone else. So he is Manit for me. That's so kind. Well, that's so kind of you. That's so kind of you. Fawad, Fawad, how does it look? Okay. Fawad, of course, अच्छा लगता है. But yeah, but Manit has his own personality. Very, yeah, very but I think everyone has got his own charm. It's yeah, nothing to compare. Got his own but exactly. मेरा भी अपना है. But I think yeah, but there's nothing. I mean, there's no comparison. I think your work should speak before anything else. I think मैं उसपे believe ज़्यादा करता हूँ. If your work speaks for you, you don't need to. No one else has to speak for you. So that's more important for all of us. I think all the actors, especially this film. Since I've watched it, I think it's a lot about performance. It's a lot about content, more than charm or anything else, yes, or looks or that hair flip. It's a lot about what it will show you, what it is talking about. And trust me, in the entire film, I spent around 4 months on the film. Not even once I combed my hair. It's only at the last day when I had to catch the flight back to Bombay, I combed my hair and Himanshu looked at me and he said, "Freak, you look good." I said, "You cast a good looking actor." They are all unconditionally, we all are unconditionally there for each other. We are like a family. We just don't portray family, we are family, and I think that's the reason people are loving us.
I'm very, very glad that Shraddha could make today here. She came here. And I had to. So, I live across the street. It was not very tough. I could come walking. And I'm so happy that all my important days, she's always there. She's seen the film and she kind of liked it. And I'm very, very happy that she's here today. She's one of the most important people in my life. And of course, my family is not there and she completes my family. Of course, all the cast and crew, Supriya ji, Usha ji, everyone is there. And I'm so happy that, you know, these are few very important days in your life. And you want your loved ones to be with you because you know this thing, they're not going to lie to you. Yeah, you know? So many channels are here, so I'd like to say, one thing they keep asking us is how Kundali Bhagya is doing so well. It's been more than a year and we've maintained our number one, number two position in the top five slot. And the main reason why it's doing so well is that we are family. Yeah, we love each other so much, we support each other so much, and we stand by each other all the time. And she's already killing it. Already killing it. I don't know. Well, I don't know. You know, she's in a fantastic Punjabi film, and I'm loving her in that. Actually, I was dubbing for my Punjabi film today. It's called Banjara. It's an amazing film. It's opposite Babu Maan, who's a legendary person in Punjab. And it's an amazing film. It's also got great music. Babu Maan's music. I saw the song also. Songs are killing it, and simultaneously we're promoting that also. So you will see me on big screen very soon in Punjabi industry. Thank you guys. Thank you so much. You're most welcome. Thank you. मैं तो बहुत खुश हूँ. मेरी पहली फिल्म है. मैं बहुत excited हूँ. I just wish आप सबको ये फिल्म पसंद आए क्योंकि बहुत मेहनत की है सबने. And न्यू टीम के लिए बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं, हमारे लिए भी थे, एंड फाइनली हम यहाँ हैं. सो बस ये वेट है कि आप लोग देखने के बाद फिल्म आपका क्या रिएक्शन होगा. किरदार के बारे में थोड़ा बताइए हमारी ऑडियंस को कि किरदार क्या निकलने वाले हैं. मन्नत के साथ मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा. आई थिंक इज़ अ वंडरफुल एक्टर एंड वेरी ईजी गोइंग, और बहुत सारे सीन्स में मुझे सपोर्ट भी करते थे. And he's very cute also. And character, अगर मैंने ईशा का character किया है इस फिल्म में. And ईशा बहुत simple लड़की है, very sensible, very close to her father. और उसके पापा उसकी life में उसके लिए सब कुछ हैं. And एक दिन जहाँ से उसकी फिल्म में कहानी शुरू होती है, जहाँ पे उसके पापा एक दिन just एक incident में she just loses him. और वहाँ से उसकी सोच कैसे चेंज होती है, उसको ज़िंदगी को देखने का उसका नज़रिया कैसे चेंज होता है, कैसे उसका अल्टीमेट एम कुछ और बन जाता है उसके लाइफ. सो ये हम फिल्म में देखेंगे. थैंक यू सो मच
किया था जो इतनी बड़ी तादाद में आके हमको सपोर्ट की और एक तरीके की न्यू स्टार कास्ट है। भले टीवी के हमारे हीरो टीवी में काफ़ी फेमस है लेकिन जब फिल्म की बात आती है तो डेफिनेटली ऑडियंस के लिए वो नए कहलाते हैं। तो मुझे इतनी उम्मीद नहीं थी, उम्मीद से ज़्यादा बढ़कर आप लोगों ने मोहब्बत दी। थैंक यू मीडिया, थैंक यू एवरी वन फॉर सपोर्ट अस। आप लोगों का जो सपोर्ट है मीडिया का उसके लिए मैं आपका आभारी हूँ और आप आगे भी हमें इसी तरीके सपोर्ट करते रहें और इसी तरीके से आप आगे हमारे को सपोर्ट कराते हैं। चेहरे के लिए ना स्टोरी पे बहुत डिपेंड करता है कि स्टोरी हमारी क्या है। तो जो डायरेक्टर ने बोला भी इस टाइप के हमें हीरो चाहिए, उस टाइप के हमने वो चीज़ें ले करके हीरो को डिसाइड किया, वो हीरो हमने लिया जो हमारे डायरेक्टर ने बोला। हाँ डेफिनेटली एक फिल्म बनने के बाद में एक डिस्ट्रीब्यूशन आज मिलना बहुत मुश्किल काम है। मेरे पास में आए मेरे 3-4 फिल्में लाइनअप है। जब मैं ये फिल्म देखी, मैंने जनरली मैं फिल्म देखता नहीं हूँ, मैं ट्रेलर वगैरह देखकर डिसाइड करता हूँ करना है नहीं करना है, लेकिन इन्होंने मुझे फिल्म दिखाई और फिल्म देखने के बाद मुझे लगा कि भले ही स्टारकास्ट नहीं है लेकिन एक अलग अंदाज से कहानी बोली गई है और वो इंसिडेंस किसी के साथ भी हो सकता है, एक आम आदमी के साथ, मिडिल क्लास आदमी के साथ। अचानक उनके माँ बाप को किसी ने आके शॉर्ट डेट कर दिया है और उसको वो कैसे जिए। किसके बारे में? स्क्रिप्ट तो डायरेक्टर लेके आए थे, उन्होंने डायरेक्टर साहब ने मेरे को बताया कि अभी ये स्क्रिप्ट है मेरी, तो वो स्क्रिप्ट मेरे को पसंद आई और उसके बाद में हमने डिसाइड किया कि हम इस मूवी को बनाएंगे और काफ़ी बीच में प्रॉब्लम्स भी आई लेकिन हमने किसी भी तरीके से मूवी को और आज इस स्टेज पर आए कि हम आज उसको रिलीज़ करने जा रहे हैं। शुक्रिया, थैंक यू। तीन चार क्वेश्चन आपने लगातार पूछ लिए। तो स्क्रिप्ट पहले लिखी गई, उसके बाद वंस स्क्रिप्ट लिखी तो उसके बाद देन यू डिसाइड द प्रोसेस, आप कास्टिंग करते हैं। तो काफ़ी कास्टिंग की थी, काफ़ी लोग कास्टिंग की थी एंड जो फाइनल हुए अल्टीमेटली वही फिल्म में भी हैं। फ़ायदे भी होते हैं नुकसान भी होते हैं। फ़ायदा ये होता है कि उससे पहले उनका कोई इमेज नहीं होता तो वो कैरेक्टर में डल सकते हैं और नुकसान ये होता है कि लाइक नोन फेस नहीं है तो रिलीजिंग द फिल्म आपको काफ़ी दिक्कतें आती, तो कमर्शियल आस्पेक्ट दिक्कत आती है, बट वाइल मेकिंग अ फिल्म आपको वो दिक्कतें नहीं आती। सर फिल्म का यूएसपी ये होने वाला है कि शायद जो ऑडियंस बैठ के जो फिल्म देख रही है, जो एक्सपेक्ट कर रही होगी, उससे काफ़ी चीज़ें अलग होती जाएंगी। इट्स एन एंगेजिंग फिल्म एंड इट इज़ अ फैमिली फिल्म एंड वी हैव अ मैसेज, वी हैव अ स्टोरी टू टेल एंड वी आर होपिंग दैट पीपल विल लाइक इट। 14 सितंबर, 14 सितंबर इज व्हेन वी आर कमिंग आउट, 14 सितंबर 2018। यार मनित मेरा भाई है, मतलब बॉन्डिंग क्या और क्या, आप लोगों ने तो ट्रेलर देखा, मैंने पूरी फिल्म देख ली ऑलरेडी मैं पूरी फिल्म देख चुका हूँ। ही हैज़ डन अ ग्रेट जॉब। मुझे, मैं तो उसके साथ डेली शूट करता हूँ कुंडली भाग्य का, मुझे पता है किस तरीके का एक्टर है वो, किस लेवल पे काम करता है, तो देर इज़ नो क्वेश्चन मार्क्स टू दैट। उसकी परफॉर्मेंस आपने जो ट्रेलर में थोड़ा सा जो ग्लिम्स देखा है, मैं तो पूरी फिल्म देख चुका हूँ, तो जब फिल्म रिलीज होगी तब मैं आपको बताऊंगा कि व्हाट आई एम फीलिंग राइट नाउ, बट आई एम फीलिंग ग्रेट, आई एम वेरी हैप्पी फॉर हिम, ही इज माय ब्रदर। या व्हाई आई सी मनित द सेम लीग, बिकॉज मुझे ऐसा लगता है आज का जो दौर है वो सबसे अच्छा है, क्योंकि अब देर इज़ नो डिफरेंस बिटवीन द टी वी मीडियम एंड बॉलीवुड, यू नो। सो आज जो एक्टर्स हैं वो हर मीडियम में काम कर रहे हैं, वेदर इट्स वेब स्पेस, वेदर इट्स बॉलीवुड, वेदर इट्स टी वी इंडस्ट्री। सो अब वो एक लाइन नहीं रह गई है कि मैं टी वी एक्टर हूँ, आप बॉलीवुड एक्टर हो, आप वेब एक्टर हो। सो आई थिंक दिस इज़ अ ग्रेट टाइम फॉर ऑल ऑफ अस एंड आई सी मनी डूइंग रियली वेल इन बॉलीवुड फिल्म्स एज़ वेल। एज आई सेड, मैंने ट्रेलर नहीं, मैंने पूरी फिल्म देख चुका हूँ ऑलरेडी, सो मुझे पता है कि मनित ने कितना बेहतरीन काम किया है उसमें। सो आई एम रियली एक्साइटेड, आई विश हिम लक, आई एम रियली हैप्पी फॉर हिम एक्चुअली।
यार हम लोग तो क्रिटिक्स नहीं है यार, मेरा तो भाई है तो मैं तो भाई होने के नाते मैंने फिल्म देखी है. वे फैमिली ना, तो ऑब्वियसली जब आप कुछ अच्छा करते हो लाइफ में दैट यू आर प्राउड ऑफ, तो डेफिनेटली मनित चाहते थे कि हम सब देखें, हम सब बताएं उन्हें कि कैसा लगा उनका काम और क्या उम्मीद है इस मूवी से. सो अपने परिवार को तो सब अपना काम पहले दिखाते ही हैं, तो बस यार वो मैं सीरियसली मैंने जब ये बात बोली कि मनित मेरा भाई है, आई एक्चुअली मीन इट. बिकॉज क्या होता है, मनित जिस तरीके से मेरा ख्याल रखता है उसको छोटी सी छोटी चीज़ पता है मेरे बारे में. उसको पता है कि कब मेरा मूड कैसा है, मेरे मूड स्विंग्स कैसे हैं, सब कुछ उसको पता है. आई थिंक दैट काइंड ऑफ अंडरस्टैंडिंग वी हैव फॉर ईच अदर, दैट काइंड ऑफ लव वी हैव फॉर ईच अदर. छोटी सी भी चीज़ पे मैं परेशान होता हूँ, आई थिंक उसको समझ में आ जाता है मैं किस चीज़ के लिए परेशान हूँ और वो चीज़ को सॉल्व कर देता हूँ. सोनू एंड टीटू यार मुझे, मैं मस्ती के मामले में आई एम मोर ऑफ सोनू, मतलब मैं ही आई एम द प्रैंकस्टर ऑन सेट. वो थोड़ा सीरियस टाइप है अपना, सिंटा वो बंदा है, तो मैं ही कहूँगा मैं सोनू, वो टीटू. थैंक यू.